नाज़रीन आदाब, मैं सैयद नूरुद्दीन और आप देख रहे हैं ESBN न्यूज़। Our vision is to empower students from all segments of society with quality and competitive education. Hence, Shaheen provides the students a system that blends a good amount of moral education along with the general education. आसिफ नगर के इलाके में कल देर रात गए आग लगने का एक वाक़या पेश आया। तफसीलात के मुताबिक ये एक लकड़ी का गोदाम था। रात को अचानक इस गोदाम में आग लग गई और सारा सामान जलकर खाक हो गया। आग लगने की वजूहात का पता नहीं चल सका। आग पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड की गाड़ियों को काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी और आग पर काबू पाया। तहक़ीक़ात जारी है। आइए देखते हैं हमारे रिपोर्टर मोहम्मद असलम सिद्दीकी की ये ख़ास खबर। पीछे बार बोला गली में कुछ भी नहीं लगा ना बोल के ना पीछे ना करे तो नहीं। हाँ ये शेटर बोलो, वो शेटर बोल। सोनू खींच लो। भाई अंदर नको जाओ, अपने हो भैया